हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, राधे राधे। आज मैं फिर से हाजिर हूँ आपको सिंजिंग वीडियो का पार्ट 5 लेके। जो मैंने अभी अभी तक आपको 4 वीडियोस देखी, तो मुझे 5 भी वीडियो बनानी थी। काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप 5वां पार्ट लेके आइए, तो वही मैं आज आपको 5वां पार्ट लेके आई हूँ। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करो। पिछली वीडियो आप लोगों को मेरी बहुत पसंद आई, तो थैंक यू। इस तरह से आप लोग अपना प्यार बनाए रखें। दूसरी बात, आप प्लीज़, आप देखती हो वीडियो को, मुझे पता है, तो प्लीज़ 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 एक लाइक ज़रूर किया करो प्लीज़, जिससे मेरा मनोबल बढ़ा रहेगा कि आप लोग मेरी वीडियो को अच्छे से पसंद करते हो। प्लीज़ छोटा सा लाइक ज़रूर किया करो, आप लोगों से रिक्वेस्ट है। मुझे पता है आपको वीडियो पसंद आती है, तो आप लाइक भी नहीं करते हो, डिसलाइक भी नहीं करते। अगर वीडियो पसंद नहीं आती तो आपको डिसलाइक ज़रूर करते, तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है मेरी कि आप छोटा सा लाइक ज़रूर कीजिएगा प्लीज़। तो चलो चलती हूँ मैं अपनी चैलेंज की ओर। तो आप बने रहिए और देखिए कि आज मैं किस चीज़ से चैलेंज करने वाली हूँ। तो आज मैं करने जा रही हूँ ग्रास से चैनल, आई मीन घास घास से चैलेंज करने वाली हूँ। तो ये है मेरी, देखो, दूब, जिसे दूब घास बोलते हैं। इसका तो मुझे नाम नहीं पता ये क्या है, बट घास है ये मुझे पता है। तो चलो शुरू करती हूँ मैं अपना चैलेंज। पहले तो मैं इससे करके देखूंगी, अगर इससे होगा तो, और नहीं होगा तो चलो शुरू करती हूँ। ये है मेरी घास। तो इससे हो गया। फिर से देखती हूँ ट्राई करके। टू हो गई। फिर से ट्राई करती हूँ, इसी में करूंगी पहले। थ्री। फोर। फोर कर चुकी हूँ मैं इस पे। अब इस पे ट्राई करती हूँ। इससे नहीं हो पा रहा है इस वाली में। इसमें नहीं हो रहा है इस वाली में। फिर ट्राई करती हूँ। ओह माय गॉड। हो गया इसमें भी। फिर से एक बार और ट्राई करूंगी। बहुत हो गया इसमें भी और इसमें भी। और करती हूँ।
चुभ रही है मुझे की बहुत तेज, आंसू भी आने लगे बहुत ज्यादा, बहुत तेज चुभ रही है मेरी नोज में ये। अब इसको हटा देती हूँ, थोड़ा सा काट देती हूँ जिससे ये चुभे नहीं मेरे। ये छोटी सी बच्ची, इससे फिर से ट्राई करती हूँ। बहुत चुभ रही है। चलो इसको हटाते हैं, अब इससे ट्राई करते हैं। ओके, इसे ट्राई करते हैं। तो इसके जो है पत्ते को हम तोड़ देते हैं पहले। इसको मैं नीचे डाल दिया, आप इससे ट्राई करते हैं। स्मेल आ रही है इसमें से, बहुत गंदी स्मेल आ रही है। चलो आप लोगों के लिए जरूर करके देखूंगी, अगर हो रही है स्नीजिंग तो ठीक है, नहीं हो रही है तो प्लीज आप कीजिएगा, क्योंकि इसमें इसकी स्मेल बहुत ज्यादा गंदी लग रही है मुझे, सूंघने में बहुत ज्यादा डर्टी डर्टी फील हो रहा है मुझे। नहीं हो पा रहा है मुझसे इससे, नहीं हो पा रहा है बिल्कुल भी। चलो दोबारा से फिर से मैं उसी से करके देखती हूँ, अगर होता है तो फिर से दोबारा से उसी से करके देखती हूँ। ओके, अब नहीं हो रहा, तो अभी मेरे पास में एक पाउडर है, पाउडर से मैं भी ट्राई करूंगी। ये मेरा पाउडर है नाइसिल का, तो मुझे इससे भी कभी कभी छींक हो जाती है, तो इससे भी ट्राई करके देखती हूँ होती है या नहीं है। तो इसको मैं थोड़ा सा हाथ पे ले लूंगी, जिससे जो मेरी गैस की जो स्मेल है वो नाक में गई, वो ठीक हो जाएगी। हो गई इसमें तो चलो ट्राई करती हूँ। नहीं हो रही इससे, नहीं हो पा रही है इससे आज। तो यही थी मेरी वीडियो। वीडियो आपको कैसी पसंद आई या नहीं आई, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और हाँ प्लीज़ ध्यान रखिएगा, मैं आपके लिए इतनी मेहनत करके वीडियो लाती हूँ खोज के, तो प्लीज़ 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 लाइक करना नहीं भूलिए प्लीज़ फ्रेंड्स। और चलो मिलती हूँ मैं अगली वीडियो में आपको, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, स्टे होम स्टे सेफ।